आज भी बहुत से लोग इस बात से अनजान हैं कि कफ, कोल्ड और इम्यूनिटी के बीच एक स्ट्रॉन्ग रिलेशन है। 5000 साल प्राचीन आयुर्वेदा ने ये रिलेशन बहुत साल पहले ही आइडेंटिफाई कर लिया था। आयुर्वेदा के अनुसार अगर आपकी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग हो तो कफ एंड कोल्ड जैसी बीमारियों से आप बच सकते हैं। आयुर्वेदा में कई सारे कफ एंड कोल्ड से बचने के फॉर्मुलेशंस हैं जो इम्यूनिटी बढ़ाने में काफ़ी सहायक साबित हुए हैं। चलिए देखते हैं कि डॉक्टर योजना अफंडकर क्या कहना चाहती है कफ एंड कोल्ड जैसी हेल्थ इश्यूज के बारे में। डॉक्टर योजना एक BAMS डॉक्टर है जो दहिसर वेस्ट में ईयर 2000 से आयुर्वेदिक मेडिसिन प्रैक्टिस कर रही हैं। ये मानती है कि आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट्स एंड योगा अपनी सेहत के लिए काफ़ी बेनिफिशियल साबित होता है। कोल्ड का अभी तो कॉमन प्रॉब्लम चालू है, अभी ये वायरस भी है, साथ साथ में जो कफ कोल्ड के लिए हमेशा जो पेशेंट आते हैं तो एंटीबायोटिक्स लेके कफ तो हमेशा दबा दिया जाता है, मगर जो हम आयुर्वेदिक डॉक्टर्स जो इस्तेमाल करते हैं तो हमने एक फार्मूला यूज़ किया है कोफिल्स करके, हर्बल हिल का प्रोडक्ट है। इसमें नेचुरल कंटेंट्स में जो भी हर्ब्स है उसका बेनिफिट इतना अच्छा आता है कि कफ तो थोड़े दिन में बाहर आ ही जाता है, मगर उनका इम्यून सिस्टम भी अच्छा हो जाता है। तो इसकी वजह ये तो दोनों बेनिफिट मिलता है, एक तो एलर्जिक कफ, क्रोनिक कफ और नॉर्मल के लिए इसका बहुत अच्छा इस्तेमाल होता है। बेसिकली हर्बल हिल्स का कॉफिल टी टैबलेट्स एक अनोखा फॉर्मुलेशन है जो कफ एंड कोल्ड रिड्यूस करने में और इम्यूनिटी को बढ़ाने में मददगार साबित हुआ है। कई सारे कफ एंड कोल्ड सिरप में शुगर की मात्रा पाई जाती है, पर हर्बल हिल्स की कॉफिल टी टैबलेट्स 100% शुगर फ्री है। इस हर्बल टी को गर्म पानी में मिक्स करके पिया जाता है। आपको इसे सिप बाय सिप पीना होता है और इसका एक मेन बेनिफिट ऐसा है कि सिप बाय सिप पीने से ये फॉर्मूला आपके गले में काफ़ी समय तक रहता है और हमें इसके बेनिफिशियल रिजल्ट्स देखने मिलते हैं। कॉफिस हर्बल टी को काफ़ी आसानी से अपने डेली लाइफ में ऐड किया जा सकता है, इसीलिए ये आज की भागदौड़ भरी मॉडर्न लाइफस्टाइल के लिए एक परफेक्ट नेचुरल सोल्यूशन है। So consume it regularly to reduce the problem of cough and cold and to improve the immunity.